एक गांव में अकेली रहने वाली दादी, जिनके अपने बच्चे शहर चले गए थे, अब बस एक पुरानी बकरी के साथ दिन बिताती थी। वो बकरी न सिर्फ उसका सहारा थी, बल्कि उसकी सबसे अच्छी दोस्त भी। हर सुबह दादी अपनी पुरानी लकड़ी की छड़ी लेती और बकरी आगे आगे चलती, खेत तक जाती, मिट्टी में कुछ सब्जियां लगाती और बकरी पास ही बैठी रहती। एक दिन भारी बारिश आई और गांव का छोटा पुल बह गया। दादी को दवा लानी थी, पर कोई साथ नहीं था। दादी बकरी के कान में कुछ बुदबुदाई। अगली सुबह बकरी खुद डॉक्टर की दुकान तक पहुंची। उसकी गर्दन में लटक रही थी एक छोटी पोटली, जिसमें दादी की चिट्ठी और पैसे थे। डॉक्टर ने वो चिट्ठी पढ़कर दवा दी और बकरी उसे वापस ले आई। पूरा गांव देखता रह गया। दादी की आंखों से आंसू छलक पड़े। बेटा नहीं तो क्या, ये बकरी ही मेरी सब कुछ है।